हेलो गाइस, आज है मेरे डे 30 व्लॉग का 8वां दिन। तो ये है मेरे घर का सामने का व्यू। बहुत ही सुंदर दिखता है मेरे घर के सामने से। और ये है मेरा घर। और मेरे घर के सामने लगे थे कुछ सुंदर से फूल। और ये गुलाब का फूल आप देख ही सकते हो। और ये अभी छोटा सा गुलाब है। और मैं फिर निकल गया शाम को घूमने। रात हो ही चुकी थी तो मैं अपने घर के लिए निकल गया। और ये है मेरे घर से रात का व्यू। तो गाइस, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय।